जाजागढ़ में हाथियों के झुंड से दहशत में है ग्रामीण। आपको बता दें कि बाघवगढ़ बफर जोन एरिया से लगा जाजागढ़ गांव के करीब 2 दर्जन जंगली हाथियों के झुंड से दहशत का माहौल बना हुआ है। मंगलवार की देर रात किसान बसंत विश्वकर्मा के खेत में हाथियों ने तांडव मचा दिया, गेहूं की फसल को नुकसान पहुंचाया और बताया गया है कि हाथियों के झुंड से लोग दहशत में थे। ग्रामीणों ने हाथियों की जानकारी वन विभाग को भी दी। मौके पर रेंजर शैलेंद्र तिवारी वन अमला सहित पहुंचे और ग्रामीणों के साथ मिलकर पटाखे फोड़े और शोर शराबा किया। तब हाथियों का झुंड जंगल की ओर चला गया। रेंजर शैलेंद्र तिवारी ने बताया कि हाथियों का झुंड छत्तीसगढ़ से भटकते हुए पहुंच गया है, जिसका मूवमेंट हमारे वन क्षेत्र के करीब है। हाथियों के झुंड से कोई जनहानि नहीं हुई है। हमारा स्टाफ हाथियों के देखरेख में लगा हुआ है। ग्रामीणों को समझाइश दी गई है कि जंगल के अंदर प्रवेश बिल्कुल ना करें। बुलंद आवाज इंडिया न्यूज के लिए संदीप स्वर्णकार की रिपोर्ट। हाथियों के पहुंचने से आसपास क्षेत्र में कोई क्षति नहीं है। जो स्थानीय जो बिचपुरा ग्राम है और आपका ये जमुनिया, यहाँ जो किसानों की खेतों पे पकी हुई गेहूं की फसल पूरियाँ रखी हुई हैं, उनको आके वो खा रहे हैं और ऐसा कोई विशेष नुकसान नहीं है। समय रहते हमारी टीम पहुंच गई थी। 10-15 मिनट के अंदर ही जैसे इन्फॉर्मेशन आई और उनको तत्काल जंगल में की तरफ रवाना कर दिया गया था। सर, ये हाथी कहाँ से आ गए हैं? ये हाथी वैसे ऐसा पता लग रहा है कि छत्तीसगढ़ से भटके हुए हैं, जो लगातार अपने बांधवगढ़ और बड़वाड़ा रेंज की सीमा में बार 15 से 20 दिन के अंतराल में इनका मूवमेंट बना रहता है। यहाँ उमरिया पाली जो है, वहाँ भी यही ग्रुप जाता है, वहाँ से लौट के यहाँ आता है। सर, इनके व्यवस्था के लिए वन विभाग क्या इंतजाम कर रहा है? देखिए, व्यवस्था यही है कि हमारे द्वारा सभी स्टाफ के माध्यम से एक टीम बनाकर, जिसे हल्ला पार्टी बोलते हैं, ड्रम, खाली ड्रम, पटाखे, इसके माध्यम से आवाज़ करके, क्योंकि जो एलिफेंट होता है आवाज़ के लिए बहुत सेंसिटिव होता है, तो एक निर्धारित दूरी बनाकर उससे एलिफेंट की तरफ से आवाज़ की जा रही है ताकि वो जंगल की ओर मूव किया जा सके, रहवासी क्षेत्र में ना आए, कोई नुकसान ना हो, कोई कैजुअल्टी ना हो। ग्रामीणों के लिए आपके द्वारा क्या जानकारी दी जाती है?